उस पॉइंट पर तो मंदिर बन नहीं रहा है चैलेंज करते हैं स्वामी करने का फन पहना है औकात हो तो आंख से आंख मिला के बात करो मोदी और राम मंदिर ध्यान भटकाने के लिए इन विषयों पे हमारे देश का मीडिया अदूरदर्शी है उन्होंने तो कहा मोदी और राम मंदिर

भला बुरा संसार और नारायण को बैठ के अपना भवन बुहार बात समझ में आ रही है ना बात यह है कि व्यक्ति अपने कर्तव्यों के प्रति जवाबदेह होता है दुनिया का ठेका कोई लेता नहीं है तो मैं इस देश का नागरिक हूं पूरी बात हो जाने दो बीच में टुकड़ टुकड़ करना है, है। प्रश्न करोगे तो उत्तर पूरा सुनना पड़ेगा समझे अभी तो प्रश्न हुआ ही नहीं है। हो गया ना बोलिए फिर पूछिए मैं ये कह रहा हूं आप जिन लोगों से पंगा ले रहे हैं आपको मालूम है किन लोगों से आप भली भांति मालूम है भली भांति मालूम है मैं जिन लोगों से पंगा ले रहा हूं मैं लोगों से पंगा नहीं ले रहा हूं यही तो समझ की बात है मेरी दृष्टि में मैं तो आजाद शत्रु हूं मेरी दृष्टि में कोई मेरा शत्रु नहीं है कोई मेरा अपोजिशन में नहीं है क्यों क्योंकि मुझे पता है कि ये संपूर्ण सृष्टि मात्रिवत पर दारेषु परद्रव्येषु लोष्टवत आत्मत सर्वभूतेषु यअपश्यति शा पंडितः सहसाधक सहभारतीय सहसनातनया मैं एक सनातन साधक

जिस देश के बच्चों में रामत्व का विकास होना चाहिए सरकार उनको जब राम के आदर्श को जो विधि में आए और जो हमारे श्रेष्ठ लोग हैं जो जेष्ठ लोग हैं जो हमारे संत हैं हमारे अभिभावक है वो को आचरण के साथ अपने बच्चों को संस्कार दें हम अपने संतों से अपने वरिष्ठों से यद आचरती श्रेष्ठा तत्व प्रमाणम नहीं अभी पूरी बात हो जाने दो यदि राम के रामत्व को लाने से ही रामराज आएगा मंदिर बनाने से रामराज नहीं आता है क्योंकि बहुत मंदिर है राम

ट्रांसफर ऑफ पावर एग्रीमेंट अंग्रेजों की तरफ हुआ और ये काले अंग्रेजों के मानस पत्रा हाँ, साहब का बाबा साहब का जो संविधान है उसका एक ही शब्द जिसका नाम है समता समानता का विधान जिसको हमारे शास्त्र पहले से मानव सभ्यता के लिए चरितार्थ कर रहे हैं क्या संविधान को भी बदलना चाहिए पूरी बात यह संविधान तो बढ़िया है संविधान का पालन नहीं हो रहा है संविधान तो बेचारा धरा धरा सड़ रहा है संविधान के ठेकेदार संविधान के रखवाले संविधान की दुखाई देने वाले संविधान का अपमान कर रहे हैं संविधान का सम्मान करने के लिए हम लोग आ गए हैं ठीक है आप जो जिस तरीके से आप जिस मुखरता से जिस तरीके से आप विरोध कर रहे हैं आप जिन लोगों का विरोध कर रहे हैं लोग ये भी कह रहे हैं कि राम मंदिर का विरोध आप इसलिए कर रहे हैं ताकि मोदी जी का विरोध कर सके देखो <coughs> मोदी <coughs> और राम मंदिर <coughs> ध्यान भटकाने के लिए इन विषयों पे हमारे देश का मीडिया अदूरदर्शी है मुद्दा ना मोदी है ना राम मंदिर है मुद्दा है इस पूरी समस्या के पीछे अज्ञान मनुष्य एक चैतन्य है मनुष्य एक समझदार है जब मनुष्य को बगला दिया जाता है संप्रदायवाद में जाति भाषा वर्ग भिन्नता है सारे मिथ्या अभिमान क्षेत्र क्षेत्र का स्वार्थ उभारे लेकर ले अपनी पहचान ये जो स्वार्थ और अभिमान है इसके कारण ही समाज में सब प्रकार की शिक्षा और शिकायत है एक दूसरे से घृणा नफरत जाति शोषण द्रोह विद्रोह और युद्ध के बीच का मूर्ख जा रहे हैं इसलिए पूरी धरती बारूद के ढेर पर बैठी है स्वच्छता है आज इजरायल और हमास कैसे लड़ रहे हैं वहां कैसे बच्चों की चीखें निकलें कैसे वहां के छोटे छोटे निरी प्राणी बिल्कुल निर्दोष निर्देश प्रजातर निर्दोष है ना लेकिन लड़ाई कौन कर रहा है जिनको हथियार बेचना है ये हथियार बेचने वाले अमेरिका हथियार की हथियार पर अपना बाजार चलाने वाले कौन चलाने वाले जो दूसरे देशों को लड़ाते हैं इस प्रकार से जूझ रही है उसका सच्ची बात की चौबीस में प्रचंड बहुमत के साथ भारतीय जवान किसान संसद में मजबूत सरकार बनाएंगे और सबसे पहले पूरी धरती पर मानवीय चेतना को विकसित करने के लिए सत्संग मंत्रालय बनाएंगे सत्संग मंत्रालय और सबसे बड़ा काम होगा समझ के विकास पर हमारा विकास को प्राथमिक

इस देश में अपने पूर्ण अस्तित्व में है जो लौटा प्रहरी है जो है, सदाचारी है वो इस देश के पूरे के पूरे संसदीय क्षेत्रों में संत है भगवा पहनते हैं आप पहनते नहीं है हाँ, पहनने का मतलब मतलब बसंत है है आपका आपका चोला भगवा है, तो आपका जो है देश के मुसलमानों के प्रति आपका क्या, क्या मेरी दृष्टि में कोई मुसलमान और हिंदू नहीं होता है मेरी दृष्टि में एक समझदार होता है और एक ना समझ होता है हिंदू कितने मुसलमानों से बत्तर को कर मुसलमान उसको कहा जाता है प्रकृति से जो जा रही है उसको जीवन शैली और प्रकृति से संस्कृति की जीवन पद्धति जीवन शैली जा रही है उसको हम सनातन संस्कृति के संस्कार मुसलमान ईसाई यहूदी पूरी दुनिया की मानव सभ्यता के लिए क्यों क्योंकि

समझदार आदमी हम बनाएंगे प्रेम बना का एक पंथ है जिसको राम ही केवल प्रेम प्यारा जान लो आप बेटा चार महीने पहले एक पक्षी कहीं से गिरा था उसको एक किसान ने उठाया उसको ट्रीटमेंट किया और व्यक्ति पक्षी के प्रति उसकी जो संवेदना थी उस संवेदना से वो पक्षी उस व्यक्ति का फेल हो गया मेरा विश्वास है कि प्रेम के बल पर ये पूरी दुनिया आपका परिवार बनने को तैयार है राजनीति करने वाले बीजेपी के लोग भी कहते हैं कि जो मुसलमान है घर वापसी कराएंगे आप भी उसी तरह की बात तो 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 लोग कहेंगे बीजेपी ठीक है ऐसा सुनिए मेरी बात जो मुसलमान की घर वापसी मैं कह रहा हूं कि जो बीजेपी के पाखंडी हैं सबसे पहले तो हम इनको ये कह रहे हैं कि ये मोदी

ध्यान भटकाने के लिए इन विषयों पे हमारे देश का मीडिया अदूरदर्शी है उन्होंने तो कांग्रेस भगा के भाजपा को इसलिए लाए थे हम लोग सब समर्थक थे इसी भाजपा के ये राम का नाम ले रहे हैं ये कुछ देश के लिए अच्छा करेंगे ये गरीबी मिटाने का काम करेंगे लेकिन इसने अस्सी करोड़ लोगों को बचत इन दोगलापन इनका डबल स्टैंडर्ड देखा इसलिए मैं बागी बना हूं इसलिए मैं बागी बना हूँ इन सब लोगों ने देश को नोच डाला है कांग्रेस और भाजपा एक सांपनाथ है दूसरे नागनाथ है